राधे राधे सभी को। तो हम आज लेके आए हैं वीवो का Y31 5G फ़ोन। सबसे सस्ता वाटरप्रूफ फ़ोन यही है, वीवो का Y31। 2 कलर में आता है, ग्रीन और रेड। तो इसकी हम बात करें, 6500 mAh की बैटरी है, IP68 और 69 दोनों है इसमें। 44 वाट का चार्जर साथ में है, कवर साथ में है। और दोस्तों सबसे सस्ता वाटरप्रूफ फ़ोन यही आता है। किसी भी कंपनी में इससे सस्ता वाटरप्रूफ फ़ोन नहीं मिलेगा आपको। IP68, 69 दोनों इसमें रेटिंग है। 44 वाट का चार्जर है, 6500 mAh की बैटरी है, फाइनेंस हो जाएगा, कैश मिल जाएगा, क्रेडिट कार्ड में मिल जाएगा। जल्दी से फायदा उठाओ और गिफ्ट आपको मिलेगा साथ में। फाइनेंस कराओ, कैश लो, जैसे भी आपको। और इलेक्ट्रॉनिक्स भी हमारे पास अवेलेबल है, डीप फ्रीज, वॉशिंग मशीन, एसी, कूलर, स्मार्ट टीवी, सब चीज़ आपको हमारे पास मिल जाएगा। धन्यवाद।